मेरा दिल कर रहा है कि बाहर निकलूं और बारिश का थोड़ा सा व्यू देखूं, लेकिन सर्दियों की बारिश है, ठंड लग गई तो ऐसे अस्सलाम वालेकुम। आज बारिश हो रही है और अभी आज निकलते हैं बाहर, देखते हैं क्या माहौल है। इतनी ज़्यादा बारिश नहीं थी, कल भी बारिश हुई थी लेकिन आज थोड़ी उससे ज़्यादा बारिश है, तो आज बड़ा अच्छा मौसम हुआ हुआ है। काफ़ी दिनों से बारिश नहीं थी जिसकी वजह से गले ख़राब, ज़ुकाम वगैरह। अब बारिश हो गई, अब अल्लाह करेगा बीमारियां तकरीबन ख़त्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। तो अभी उस्मान और मैं हम जा रहे हैं नाश्ता लेने। दोपहर का खाना भी यही होगा, नाश्ता भी है ना उस्मान? जी जी बिल्कुल ऐसा ही। जा रहे हैं अभी हम लाहौरी वाले से चने लेंगे और वो खाएंगे, है ना? बिल्कुल। ये हम वापडा टाउन के अंदर एंटर हो गए हैं। यहाँ पे एक लाहौरी वाला है। ये अबू बकर चौक है और ये देखें वो ये रक्शे वाले भाई, ये हमारे राइट हैंड साइड पे लाहौरी वाला है। ये यहाँ से अभी हम चने लेंगे। लाहौरी पे हम पहुंच गए हैं और ऑर्डर दे दिया है। अभी हमारे नान चने हलवा पूड़ी आ जाएगी, वो हम लेंगे और उसके बाद हम खाएंगे। उस्मान ने और चीज़ें भी लेनी थी, दे दिया ना तुमने ऑर्डर? हाँ जी ऑर्डर दे दिया। चलो जी। हाँ भाई उस्मान, क्या हाल है? ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं। मैं ठीक हूँ। मुझे अच्छा ये बताओ, गाँव कब जाना? गांव इंशाल्लाह नेक्स्ट मंथ जाएंगे। नेक्स्ट मंथ। मेरे लिए यहाँ से डोडा लेके आना। वो जी ज़रूर। उस्मान मियाँ वाली से है, ये वहाँ से डोडा लेके आता। कल इसने हमें खिलाया था, बड़ा मज़ा आया था। उस्मान इस दफ़ा याद से मेरे लिए अलग से लेके आना, ठीक है ओके ना? हो गया सर। और अगर ये डोडा होता ना, भी हमने बारिश में खाना था चाय के साथ, अब देख लो हमें नान चने खाने पड़ेंगे। बिल्कुल, अब क्या करें, अब इतनी दूर जा भी नहीं सकते लेने के लिए। इस दफ़ा हम हर महीने के एंड पे इसने छुट्टी पे जाना होता है, ये छुट्टी पे जाएगा तो लेके आएगा। ये देखें अभी आपको साफ किया, अभी देखिएगा फिर बारिश के हल्के हल्के छींटे हैं। ये लाहौरी नान सेंटर है और बिस्मिल्लाह मिल्क शॉप। जी ये एक्सपो सेंटर है, अभी हम जा रहे हैं एक्सपो सेंटर। यहाँ से हम लेंगे समोसे और फिर हम जाएंगे वापस। ये देखिए ये डक्स इंजॉय कर रही है बारिश को। ये डक्स की बारिश इंजॉय कर रही थी, कैसा है? ये हम इस टाइम जौहर टाउन में है। जौहर टाउन है ना ये? जी जी एक्सपो सेंटर। यहाँ पे जी D1 की मार्केट है। अभी हम D1 की मार्केट पहुँच गए हैं। ना लूँ तो अटन ना लूँ तो ये लो जी सामने। अब जगह मिलेगी, गाड़ी खड़ी होगी तो फिर है। खड़ी करें। ये ले जी, यहाँ पे हमने गाड़ी खड़ी कर दी। ये अब साहब जाएंगे समोसे लेके आएंगे। समोसे लेने चला गया हुआ है, मैं उसका वेट कर रहा हूँ, समोसे लेके आएगा और उसके बाद फिर हम जाएंगे। मेरा तो हलवा पूड़ी के लिए दिल कर रहा था, मैं हलवा पूड़ी खाऊंगा, बाकी चने खाएंगे, नान चने और कुछ समोसे।
मेरा दिल कर रहा है कि बाहर निकलूं और बारिश का थोड़ा सा व्यू देखूं, लेकिन सर्दियों की बारिश है, ठंड लग गई तो ऐसे बिला वजह, ऊपर से कोरोना भी दोबारा से सर उठा रहा है। तो कोशिश करेंगे गाड़ी के अंदर ही रहें या ऐसी कोई सेफ प्लेस हो जहाँ से ऊपर बारिश का पानी ना पड़े, तो वहाँ से बारिश का व्यू देखेंगे। अभी तो फ़िलहाल गाड़ी में वो समोसे लेके आएगा, समोसे लेके फिर हम आगे जाएंगे जहाँ पे, तो फिर उसके बाद देखते हैं।